સુરતના સલાવતપુરા પોલીસ સામે ખોટી રીતે હેરાનગતિ કરાતી હોવાના આક્ષેપ સાથે પોલીસ કમિશનર કચેરીમાં અરજી કરવામાં આવી છે પંચશીલ નગરમાં સ્ક્રેપ અને ફર્નિચરનો ધંધો કરતા અઝીઝ ખાન હુસૈન ખાન પઠાણે પોલીસ કમિશનર કચેરીમાં અરજી કરી જણાવ્યું છે કે મને ખોટા કેસમાં ફસાવી દેવાની ધમકી આપી મારી દુકાન અને મારો ધંધો બંધ કરાવવા અને મને હેરાન કરવામાં આવે છે અને મારા ઘરમાં પણ તોડફોડ કરવામાં આવી હોવાનો આક્ષેપ કરાયો છે मेरा नाम अजीत हुसैन पठान है भाडेना पंसिल नगर ओमिया माता मंदिर के बाजू में मेरी फर्नीचर की दुकान है और मुझे खामों का ही आगे बोलता है रवारी कि भैया अड्डा और भूपेंद्र और दीवी और पूजा भाई ये लोग आगे बोलते हैं कि तुम यहाँ से अड्डा होने तो तुमको यहाँ से रहने नहीं देंगे यहाँ से हकाल देंगे और तुम रहेंगे नहीं और कोई भी केस में तुमको फंसाया जाएगा और तो हमने अर्जी डाले थे पंद्रह दिन पहले अर्जी डाले थे अभी तक उसका खुलासा नहीं आया उसके पहले म्यूनसिपाल्टी ने आके म्यूनसिपाली और पुलिस ने भूपेंद्र ने खड़े रहकर के टवाया एक सौ बातलिस के केस में उन्होंने मुझे जमा करे थे एक सौ बातलिस का केस बनाया और मेरे को दूसरे दिन जात जमीन पे छोड़े अपने खुद के जामीन पे मेरे से अपने आधार कार्ड का जिराक्ष लिए और मेरे को छोड़े यूनुस पठान हमारे घर पे रोज पुलिस दो दिन के आ रहे हैं हमारे को पुलिस परेशान करने आती है हमारे घर का पूरा सामान फेंक देती है लेडीज़ पुलिस नहीं कुछ करती है बाकी जेंट्स पुलिस हमारे को मारती भी और पूछती भी हमारे आधार कार्ड भी लेकर चले गई और हमें परेशान करती बात दो दिन दो दिन के आड़े परेशान करती है और हमारे बच्चों को भी देखती है बच्चों को भी फेंक देती है बच्चों को भी लग गया हमारे यहाँ हमारी मांग यही है कि हमको इंसाफ़ चाहिए ब्यूरो रिपोर्ट एस ट्वेंटी फोर न्यूज़ सूरत